भाई आज दारता साउंड सुनाने वाले हम। हमारे द्वारा आज 5 बुलेटें खड़ी है। इलेक्ट्रा है, स्टैंडर्ड है, BS6 स्टैंडर्ड है, अपनी वाली BS4 है, इस भाई की BS4 है। ये अपने भाई तुम्हें सीरियल वाइज सारे साइलेंसर के साउंड सुनाएंगे। सबसे पहले भाई BS4 स्टैंडर्ड का साउंड सुनते हैं। सुनाओ भाई। अब भाई हमारी वाली BS4 का साउंड सुनाते हैं। अब सुनाएंगे तुम्हें BS6 स्टैंडर्ड का साउंड। अब बारी है भाई 2020 BS4 स्टैंडर्ड की। ये ABS वाली है। अब है भाई बारी इलेक्ट्रा की। कौन सा मॉडल है भाई इलेक्ट्रा आपकी? 2015 मॉडल। 15 मॉडल BS3।